अगली कड़ी में जेष्ठ नेता और राष्ट्रीय नेता शरद पवार जी से विनती करता हूँ ये वो मार्गदर्शन करें मिलते हुए जिनसे सम्मान और स्वागत करने के लिए हम यहाँ इकट्ठा हुए और जिन्होंने भारत जोड़ो न्याय खुशी की हिंदुस्तान के बहुत से राज्यों में लाखों लोगों को मिलने का मौका जिनको मिला उस राज्य जी का मैं यहाँ स्वागत करने के लिए खड़ा हूँ कई साथियों देश के अलग अलग हिस्सों से यहाँ आए हैं अलग अलग राजनैतिक दल के नेता यहाँ है और उनका सम्मान और स्वागत करने के लिए आप यहाँ कई घंटे से मौजूद है इसके पीछे एक ही बात है कि आज जो मृत्यु की अवस्था है हिंदुस्तान की जो स्थिति है इसमें बदलाव लाने की गरज है कि बदलाव ला सकते हैं हम सब मिलकर इकट्ठा होकर जिन लोगों ने देश को अलग अलग आश्वासन देकर हंसाया इनको दूर करने के लिए जब हमें वो देने का मौका मिलेगा उस दिन हमें कदम उठाना होगा हम लोगों ने देखा कि आज जिन लोगों के हाथ से देश की हुकूमत है उन्होंने कई से देशवासी को दिए थे किसानों को दिए थे मजदूरों को दिए थे बेरो बेरोजगार नौजवानों को दिए थे महिलाओं को दिए थे दलितों को दिए थे आदिवासियों को दिए थे और हम देखते हैं कि इसमें जो कुछ कमिटमेंट की थी, थी इस पर कुछ भी उन लोगों ने हमने नहीं किया और इसलिए जो लोग वायदा करते हैं और पूरा करते नहीं, उनको दूर करने के लिए हम लोगों को मिलकर कदम उठाना होगा और ये मौका हम लोगों को अगले महीने में मिलेगा मैं इतना ही करना चाहता हूँ ये और कोई आश्वासन आप लोगों को देगी हम फिर से कुछ महीनों से हर दिन टेलीविजन पर एक झूठी बात सुनते थे मोदी जी की गारंटी ये गारंटी चलने वाली गारंटी नहीं ये गारंटी में सिक्योरिटी नहीं है और इसलिए गलत गारंटी देकर गलत आश्वासन देकर उन्होंने एक हम लोगों को अलग रास्ते भर लेने की कोशिश की एक अच्छी बात होगी कि आज से वो टेलीविजन पर गारंटी नहीं आएगी उसको रोकने का काम इलेक्शन कमीशन ने करने का तय किया इसलिए मैं उनको भी धन्यवाद देता हूँ मैं कोई ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूँ क्योंकि अन्य राज्यों से देश के अन्य हमारे साथी लोग यहाँ हैं हम और राह हाँ। हमेशा बोलते हैं मैं इतना है कहना चाहता हूँ कि इसी शहर में बयालीस में महात्मा गांधी जी ने छोड़ो हिंदुस्तान का नारा दिया था छोड़ो हुक्म का नारा दिया था आज उसी शहर में हम लोगों ने यह तय करना चाहिए कि छोड़ो भाजपा भाजपा रुकी ये करने के लिए आपके इतना भरोसा रहता हूँ आप सभी इजाजत करता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र